छी कि उस गली में एक छोटी सी पतंगों की दुकान हवा करती थी। छत तक रंग बरनगी पतंगी लटकी रहती, धागों की चरखियों पर गर जमी होती। और दुकानदार हर आने बच्चे से यही कहता, जाओ उड़ाओ मगर धागा संभाल कर। उस वक्त ये सिर्फ नसीहत लगती थी, बाद में समझ आया मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है। बहुत जोर से थाम लो तो टूट जाती है, बहकर ढीला छोड़ दो तो दूर चली जाती है। ये कैसा इश्क था, न बांध सके न छोड़ सके, न दिल को समझा सके न खुद को तोड़ सके। हम दोनों एक ही आसमान के थे शायद, मगर एक दूसरे के न हो सके। बसंत की दोपहरों में तुम छत की मंदिर पर खड़ी होकर हवा का रुख पहचान लिया करती होती। मैं हैरान होकर पूछता, तुम्हें कैसे पता चल जाता है? तुम हंस कर कहते, कुछ चीजें महसूस की जाती है समझाई नहीं जाती। फिर तुम मेरी तरफ देख कर कहते, जैसे मोहब्बत की। और मैं नजरी चुरा लेता, क्योंकि उस वक्त तक मैं मोहब्बत को सोबत करना चाहता था। और तुम सरफों से जीना जानती थी, ना कोई दुश्मनी थी ना कोई शिकायत थी, बस दिल की ज़बान दिल की आदत थी। हमने चाहत को दलीलों में बांट दिया, और मोहब्बत खामोशी की अमानत थी। एक दिन तुम्हारी पतंग कटर गई थी, वो बहुत दूर जाकर किसी और छत पर जा गिरी। मैंने गुस्से में कहा था नहीं ले लेते हैं। तुम काफी देर तक आसमान को देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले, हर खोई हुई चीज की जगह नई चीज नहीं ले सकती। मैंने उस वक्त तुम्हारी बात को सिर्फ एक पतंग का हम समझा। आज मालूम हवा तुम दिल की बात कर रही थे। तुम्हारे जाने के बाद मैंने कई बार छत पर जाकर आसमान को देखा। वही नीलापन, वही परिंदे, वही शाम की हवा। बस एक फर्क था, पहले मैं आसमान देखता को और मुस्तकबल के ख्वाब बनते थे। अब आसमान देखता हूँ और माजी याद आ जाता है। अब खुशियों से भी खौफ सा लगता है, हर ना चेहर बेनाम सा लगता है। जो शख्स कभी दुआ की तरह मुला था, उसी के बाद सब इनाम सा लगता है।
लोग कहते हैं जो तुम्हारा हो वो वापस आ जाता है, मगर कुछ चीजें वापस आ भी जाए तो पहले जैसी नहीं होता। कटी हुई पिटें के भागे पर पहले जैसा भरोसा नहीं रहता, और जो भी कुछ ऐसा ही होता है, कई बार जोड़ने के बाद भी अपनी दरारें याद रखता है। रात के आखिरी हंसे में जब पूरा शहर सो जाता है, मैं छत पर खड़ा खाली आसमान को देखता हूँ और सोचता हूँ, अगर जिंदगी एक बार फिर हमें एक ही हवा के सिपर्द कर दे, तो इस बार मैं मोहब्बत को कीद करने की कोशिश नहीं करूँगा। मैं सिर्फ फुर्सत के साथ चलूंगा। जितना वो साथ चलना चाहे, हमने मोहब्बत को मिल्कियत समझ लिया था, दिल को जीतने की आदत समझ लिया था। मगर इश्क को आजाद हवा कहता है, हमने उसे ज़रूरत समझ लिया था। Lo darko dai, do sempet kekesi sham. Tume osmamne korikta ni hai to dando ke pe nazar bae. तू से पुकारे दे लिए बाधिया, बस एक लम्हे के लिए मुस्कुरा देना, क्योंकि दुनिया में ये कुछ शख्स ऐसा भी था जिसने पले परे ये बस रही अपने ज़ारे सोचा था, जिसने तुम्हें रोते के वजाए तुम मेरा रियल तो देखो था, मेरी जिंदगी की वो कटी हुई पतंगिया जो मेरे हाथों से। ठीक उस गली में एक छोटी सी पतंगों की दुकान हवा करती थी, छत तक रंग बरनगी पतंगी लटकी रहती, धागों की चरखियों पर गर जमी होती, और दुकानदार हर आने बच्चे से यही कहता, जाओ मगर धागा संभाल कर। उस वक्त ये सिर्फ नसीहत लगती थी, बाद में समझ आया मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है, बहुत जोर से थाम लो तो टूट जाती है, बहकर ढीला छोड़ दो तो दूर चली जाती है। ये कैसा इश्क था, न बांध सके न छोड़ सके, न दिल को समझा सके न खुद को तोड़ सके। हम दोनों एक ही आसमान के थे शायद, मगर एक दूसरे के न हो सके। बसंत की दोपहरों में तुम छत की मंदिर पर खड़ी होकर हवा का रुख पहचान लिया करती होती, मैं हैरान होकर पूछता, तुम्हें कैसे पता चल जाता है? तुम हंस कर कहते कि
कुछ चीजें महसूस की जाती है, समझाई नहीं जाती। फिर तुम मेरी तरफ देख कर कहते जैसे मोहब्बत की, और मैं नजरी चुरा लेता, क्योंकि उस वक्त तक मैं मोहब्बत को सोबत करना चाहता था। और तुम सरफों से जीना जानती थी, ना कोई दुश्मनी थी, ना कोई शिकायत थी, बस दिल की ज़बान दिल की आदत थी। हमने चाहत को दलीलों में बांट दिया, और मोहब्बत खामोशी की अमानत थी। एक दिन तुम्हारी पतंग कटर गई थी, वो बहुत दूर जाकर किसी और छत पर जा गिरी। मैंने गुस्से में कहा था नहीं ले लेते हैं। तुम काफी देर तक आसमान को देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले हर खोई हुई चीज की जगह नई चीज नहीं ले सकती। मैंने उस वक्त तुम्हारी बात को सिर्फ एक पतंग का हम समझा। आज मालूम हवा तुम दिल की बात कर रही थे। तुम्हारे जाने के बाद मैंने कई बार छत पर जाकर आसमान को देखा। वही नीलापन, वही परंदे, वही शाम की हवा, बस एक फर्क था। पहले मैं आसमान देखता को, और मुस्तकबल के ख्वाब बनते थे। अब आसमान देखता हूँ और माजी याद आ जाता है। अब खुशियों से भी खौफ सा लगता है, हर ना चेहर बेनाम सा लगता है। जो शख्स कभी दुआ की तरह मुला था, उसी के बाद सब इनाम सा लगता है। लोग कहते हैं जो तुम्हारा हो वो वापस आ जाता है, मगर कुछ चीजें वापस आ भी जाए तो पहले जैसी नहीं होता। कटी हुई पिटें के भागे पर पहले जैसा भरोसा नहीं रहता। और जो भी कुछ ऐसा ही होता है, कई बार जोड़ने के बाद भी अपनी दरारें याद रखता है। रात के आखिरी हंसे में जब पूरा शहर सो जाता है, मैं छत पर खड़ा खाली आसमान को देखता हूँ और सोचता हूँ, अगर जिंदगी एक बार फिर हमें एक ही हवा के सिपर्द कर दे, तो इस बार मैं मोहब्बत को कीद करने की कोशिश नहीं करूँगा। मैं सिर्फ सत के साथ चलूँगा। जितना वो साथ चलना चाहे, हमने मोहब्बत को मिल्कियत समझ लिया था। दिल को जीतने की आदत समझ लिया था। मगर इश्क को आजाद हवा कहता है, हमने उसे ज़रूरत समझ लिया था। No darko dni, do sen pëtke kesi shon, do me osë mamë,
कोरिता निहरे तो दंड के भी नजर बहाए तू से पुकारे दे लिए बाधिया बस एक लम्हे के लिए मुस्कुरा देना क्योंकि दुनिया में ये कुछ शख्स ऐसा भी था जिसने पले परे ये बस रही अपने ज़ारे सोचा था जिसमें तुम्हें रोते के वजाए तुम मेरा रियल तो देखो था मेरी जिंदगी की वो कभी हुई पतंगवा जो मेरे हाथों से छिटी उस गली में एक छोटी सी पतंगों की दुकान हवा करती थी छत तक रंग बरनगी पतंगी लटकी रहती धागों की चरखियों पर गर जमी होती और दुकानदार हर आने बच्चे से यही कहता जाओ उड़ाओ मगर धागा संभाल कर उस वक्त ये सिर्फ नसीहत लगती थी बाद में समझ आया मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है बहुत जोर से थाम लो तो टूट जाती है बहकर ढीला छोड़ दो तो दूर चली जाती है ये कैसा इश्क था न बांध सके न छोड़ सके न दिल को समझा सके न खुद को तोड़ सके हम दोनों एक ही आसमान के थे शायद मगर एक दूसरे के न हो सके बसंत की दोपहरों में तुम छत की मंदिर पर खड़ी होकर हवा का रख पहचान लिया करती होती मैं हैरान होकर पूछता तुम्हें कैसे पता चल जाता है तुम हंस कर कहते कुछ चीजें महसूस की जाती है समझाई नहीं जाती फिर तुम मेरी तरफ देख कर कहते जैसे मोहब्बत की और मैं नजरी चुरा लेता क्योंकि उस वक्त तक मैं मोहब्बत को सोबत करना चाहता था और तुम सरफों से जीना जानती थी ना कोई दुश्मनी थी ना कोई शिकायत थी बस दिल की ज़बान दिल की आदत थी हमने चाहत को दलीलों में बांट दिया और मोहब्बत खामोशी की अमानत थी एक दिन तुम्हारी पतंग कटर गई थी वो बहुत दूर जाकर किसी और छत पर जा गई मैंने गुस्से में कहा था नहीं ले लेते हैं तुम काफी देर तक आसमान को देखती रही फिर आहिस्ता से बोले हर खोई हुई चीज की जगह नई चीज नहीं ले सकती मैंने उस वक्त तुम्हारी बात को सिर्फ एक पतंग का हम समझा आज मालूम हवा तुम दिल की बात
वही नीलापन, वही परिंदे, वही शाम की हवा। बस एक फर्क था, पहले मैं आसमान देखता को और मुस्तकबल के ख्वाब बनते थे। अब आसमान देखता हूँ और माजी याद आ जाता है। अब खुशियों से भी खौफ सा लगता है, हर नाच चेहर बेनाम सा लगता है। जो शख्स कभी दुआ की तरह मुला था, उसी के बाद सब इनाम सा लगता है। लोग कहते हैं जो तुम्हारा हो वो वापस आ जाता है, मगर कुछ चीजें वापस आ भी जाए तो पहले जैसी नहीं होता। कटी हुई पिटें के भागे पर पहले जैसा भरोसा नहीं रहता। और जो भी कुछ ऐसा ही होता है, कई बार जोड़ने के बाद भी अपनी दरारें याद रखता है। रात के आखिरी हंसे में जब पूरा शहर सो जाता है, मैं छत पर खड़ा खाली आसमान को देखता हूँ और सोचता हूँ, अगर जिंदगी एक बार फिर हमी एक ही हवा के सिपर्द कर दे, तो इस बार मैं मोहब्बत को कीद करने की कोशिश नहीं करूँगा। मैं सिर्फ सदके साथ चलूँगा। जितना वो साथ चलना चाहे, हमने मोहब्बत को मिल्कियत समझ लिया था। दिल को जीतने की आदत समझ लिया था। मगर इश्क को आजाद हवा कहता है, हमने उसे ज़रूरत समझ लिया था। Letargo dni, do sëllbët ke kesisha Dume ose mamë Korita një hërit të dëndë t'irpi në sërvaj तू से पुकारे दे लिए आबाद या, बस एक लम्हे के लिए मुस्कुरा देना। क्योंकि दुनिया में ये कुछ शख्स वसा भी था, जिसने पले परे ये बस रही, अपने ज़ारे सोचा था। जिसने तुम्हें रोते के वजाए, तुम मेरा रियू है तो देखो था। मेरी जिंदगी की वो कभी हुई पतंगवा, जो मेरे हाथों से छीटी उस गली में एक छोटी सी पतंगों की दुकान हवा करती थी। छत तक रंग बरनगी पतंगी लटकी रहती, धागों की चरखियों पर गर जमी होती। और दुकानदार हर आने बच्चे से यही कहता, जाओ मगर धागा संभाल कर। उस वक्त ये सिर्फ नसीहत लगती थी, बाद में समझ आया मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है। बहुत जोर से थाम लो तो टूट जाती है,
बहकर ढीला छोड़ दो तो दूर चली जाती है। ये कैसा इश्क था, न बांध सके न छोड़ सके, न दिल को समझा सके न खुद को तोड़ सके। हम दोनों एक ही आसमान के थे शायद, मगर एक दूसरे के न हो सके। बसंत की दोपहरों में तुम छत की मंदिर पर खड़ी होकर हवा का रुख पहचान लिया करती होती। मैं हैरान होकर पूछता, तुम्हें कैसे पता चल जाता है? तुम हंस कर कहते, कुछ चीजें महसूस की जाती है, समझाई नहीं जाती। फिर तुम मेरी तरफ देख कर कहते, जैसे मोहब्बत की। और मैं नजरी चुरा लेता, क्योंकि उस वक्त तक मैं मोहब्बत को सोबत करना चाहता था। और तुम सरफों से जीना जानती थी, ना कोई दुश्मनी थी ना कोई शिकायत थी, बस दिल की ज़बान दिल की आदत थी। हमने चाहत को दलीलों में बांट दिया, और मोहब्बत खामोशी की अमानत थी। एक दिन तुम्हारी पतंग कटर गई थी, वो बहुत दूर जाकर किसी और छत पर जा गिरी। मैंने गुस्से में कहा था, नहीं ले लेते हैं। तुम काफी देर तक आसमान को देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले, हर खोई हुई चीज की जगह नई चीज नहीं ले सकती। मैंने उस वक्त तुम्हारी बात को सिर्फ एक पतंग का हम समझा। आज मालूम हवा तुम दिल की बात कर रही थे। तुम्हारे जाने के बाद मैंने कई बार छत पर जाकर आसमान को देखा। वही नीलापन, वही परिंदे, वही शाम की हवा। बस एक फर्क था, पहले मैं आसमान देखता को, और मुस्तकबल के ख्वाब बनते थे। अब आसमान देखता हूँ और माजी याद आ जाता है। अब खुशियों से भी खौफ सा लगता है, हर नाच चेहर बेनाम सा लगता है। जो शख्स कभी दुआ की तरह मुला था, उसी के बाद सब इनाम सा लगता है। लोग कहते हैं जो तुम्हारा हो वो वापस आ जाता है, मगर कुछ चीजें वापस आ भी जाए तो पहले जैसी नहीं होता। कटी हुई पिटें के भागे पर पहले जैसा भरोसा नहीं रहता। और जो भी कुछ ऐसा ही होता है, कई बार जोड़ने के बाद भी अपनी दरारें याद रखता है। रात के आखिरी हंसे में जब पूरा शहर सो जाता है, मैं छत पर खड़ा खाली आसमान को देखता हूँ और सोचता हूँ, अगर जिंदगी एक
एक बार फिर हम ही एक ही हवा के सिपर्द कर दे। तो इस बार मैं मोहब्बत को कीद करने की कोशिश नहीं करूँगा। मैं सिर्फ सबके साथ चलूंगा। जितना वो साथ चलना चाहे, हमने मोहब्बत को मिल्कियत समझ लिया था। दिल को जीतने की आदत समझ लिया था। मगर इश्क को आजाद हवा कहता है, हमने उसे मिज़रूबत समझ लिया था. Lo darko dei do sempet kekesi sham Tume osmamne korikta nihane to dando tepe nazar bae तू से पुकारे दे लिए बादिया, बस एक लम्हे के लिए मुस्कुरा देना. क्योंकि दुनिया में ये कुछ शख्स वसा भी था जिसने पले परे ये बस रही अपने ज़ारे सोचा था जिसने तुम्हें रोते के वजाए तुम मेरा रियू है तो देखो था. मेरी जिंदगी की वो कभी हुई पतंगवा जो मेरे हाथों से. ठीक उस गली में एक छोटी सी पतंगों की दुकान हवा करती थी. छत तक रंग बरनगी पतंगी लटकी रहती. धागों की चरखियों पर गर जमी होती और दुकानदार हर आने बच्चे से यही कहता जाओ उड़ाओ मगर धागा संभाल कर. उस वक्त ये सिर्फ नसीहत लगती थी. बाद में समझ आया मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है. बहुत जोर से थाम लो तो टूट जाती है. बहकर ढीला छोड़ दो तो दूर चली जाती है. ये कैसा इश्क था न बांध सके न छोड़ सके, न दिल को समझा सके न खुद को तोड़ सके. हम दोनों एक ही आसमान के थे शायद मगर एक दूसरे के न हो सके. बसंत की दोपहरों में तुम छत की मंदिर पर खड़ी होकर हवा का रुख पहचान लिया करती होती. मैं हैरान होकर पूछता तुम्हें कैसे पता चल जाता है. तुम हंस कर कहते कुछ चीजें महसूस की जाती है समझाई नहीं जाती. फिर तुम मेरी तरफ देख कर कहते जैसे मोहब्बत की. और मैं नजरी चुरा लेता क्योंकि उस वक्त तक मैं मोहब्बत को सोबत करना चाहता था.